ये है लक्की भाई की धन्नो 7919। ओम नमः शिवाय। तो आज भाई मटर खाली कर चुका था अहमदाबाद वाला, तो ब्लॉग बनाया नहीं, इसलिए नहीं बनाया भाई के चल रहे स्टार उल्टे। तो चल गाड़ी गुड़ी खाली कर दी, केले के पत्ते मैंने बाहर फेंक दिया, चटाइयाँ उतारी नहीं क्योंकि चटाइयाँ कई बार ऐसा माल मिल जाता है कि चटाइयाँ उतारने की जरूरत ही नहीं पड़ती। आज सुबह मॉर्निंग में 11:30 बजे हम अहमदाबाद पहुंच गए थे। हमने गाड़ी गुड़ी खाली करी, 12-1 बजे तक गाड़ी खाली हो चुकी थी। उसके बाद हम यहाँ ट्रांसपोर्ट आए। ये अपनी ट्रांसपोर्ट है ममता कार्गो करके, अहमदाबाद के अंदर। तो यहाँ पे आए, हमने कुछ नहीं किया, आए और सीधा पहले मैं और अंकुश हो गए, सोए। और क्या बोलते, फिर हम उठे करीब 4-4:30 के बजे उठे। मैं पिछली बार भी यहीं से भर के गया था लुधियाना का माल, तो मैंने पहुँच रिसीव कराई भाई को, संदीप भाई को। और उसके बाद थोड़ा बहुत घूमे, फिर खाना खाने जा ही रहे थे। फिर होटल में हमने देखा थोड़ा सिस्टम आउट था। फिर उस्ताद जी बोलते हैं कि यार क्या करें। फिर मैं कहा अपने पास भांडे टिंडे है ही है, फिर उसको निकालते हैं, बनाते हैं, अपने ही बनाएंगे, अपने ही खाएंगे। चाहे आलू बड़ी ही सही, अपने लिए अपना बनाया हो तो आलू बड़ी भी शाही पनीर से कम थोड़ा है। फिर ऐसा करते हैं कि अब बनाएंगे हम आलू बड़ी। थोड़ी देर में दिखाता हूँ आपको आके आलू बड़ी भाई कैसा बनाएगा, एकदम गपा का बढ़िया सिस्टम के साथ। ओके। तब यहाँ पे अंकु बैठ गया फिर आलू काटने, और उस्ताद जी भी है साथ में। और ये क्या बोलते हैं, अंकु ने आलू काटने कर दिया स्टार्ट। सबसे पहले काट दिया इसने टमाटर, भाई काट देगा इसके बाद प्याज, बनाएंगे इसके बाद आलू बड़ी और देंगे फिर बशा। अब जाएंगे, ये टिका दिया हमने गैस के ऊपर कुकर, इसे होने देंगे गरम, अंदर से इसको पूरा सुखा देंगे। अब लग रहा है कि कुकर सूख गया, तो इसमें डालते हैं अब थोड़ा सा तेल तूल इसमें डाला। इस बारी थोड़ा ही तेल डालेंगे, ज़्यादा नहीं, पिछली बारी ज़्यादा हो गया था। तेल डाल दिया है, तेल होने वाला है गरम। और ये हमारे साबुत मसाले हमने ले लिए हाथ में। शायद तेल मेरे को लग रहा है ज़्यादा गर्म हो गया, इसमें डालते हैं थोड़ा सा पानी, जो तेल हो जाए ठंडे, नहीं तो हमारे मसाले जाएंगे जल। अब होगा तेल ठंडा, इसमें डाल दिए भाई ने अब तुरंत ही साबुत मसाले डाल के हिला देंगे जो जले नहीं। मगर तेल ठंडा हो गया, इतना गर्म नहीं है। अब जैसे थोड़े हमारे होने लग गए ये ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें डाल देंगे हम हल्का सा प्याज भी हमने दबा के काटे हैं, मगर इस बार ये पूरे नहीं डालने, थोड़े कम ही डालने। ये डाल दिए प्याज डाल के हिला लेंगे जो प्याज ना चिपके। अब होने देंगे भाई इसको प्यार से गरम और पूरा ब्राउन। थोड़ी देर इसको होने देंगे ब्राउन, तब तक देख लेते हैं यहाँ। अब प्याज हमारे हो चुके हैं ब्राउन, बिल्कुल ही ओके। अब इसमें डालना पड़ेगा हमें हमारे हल्दी, नमक, प्याज मसाला डाल देते हैं। इसका काम हो चुका है ओके। तो ये हमने पहले मसाला सारा कोली में रखा था निकाल के, ये डाल दिया हमने इसमें सारा मसाला। अब देते हैं इसको घुमा के, इसको थोड़ा सा पका लेंगे जो इसका स्मेल ना आए। ये लिया हमने इसको अच्छी तरीके से भून। अब डालते हैं इसमें हम थोड़ी देर में ही टमाटर भाई ने पहले ही काट के रखा है। अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें डाल दिया है। तो ऐसा करते हैं भाई, अब डालने पड़ेगा इसमें टमाटर। हो जा जल्दी ब्राउन हो जा। ये हो चुका है बिल्कुल ओके इस समय। चलो ठीक है, फिर ये गया इसमें टमाटर और हरी मिर्चें।
इसको ढंग से घुमा लेंगे जो जले नहीं। वाह, ये हो गया है ओके। इसको थोड़ा सा पका लेंगे, पानी डाल के इसमें लगा देते हैं थोड़ी सी स्टीम लगाने के बाद बन चुका है, ये टिच हो चुका है ऐसे को। इसकी बन गई ग्रेवी। इसको घुमा के हमने पूरा चेक कर लिया है, घुमा के इसको कर दिया भाई ने एकदम बिल्कुल ओके। अब डाल दूंगा इसमें मैं न्यूट्री, और ये डाल दी भाई ने इसमें न्यूट्री को भून लिया अच्छी तरीके से। न्यूट्री में घुस गया मसाला अंदर तक। अब मसाला घुसने के बाद भाई डाल देगा इसमें आलू, और ये भाई के आलू रेडी है काट पीट के धो धा के टिच, और इसमें डाल देगा भाई अब आलू। और आलू के डालने के बाद देंगे इसके बाद बिछाटा। अब भाई का खाना बन के हो चुका है रेडी। चावल भी अपने बन गए, आलू और बड़ी भी अपनी होगी रेडी। अब डालते हैं खाना, टाइम से खाते पीते हैं और उसके बाद टाइम से सोते हैं। हमने ले रखी है लस्सी भी साथ में, प्याज मिर्चे, 3 जने हमें खाने पीने वाले। अब टाइम से खाते हैं और टाइम से सोते हैं। कल देखते हैं लोडिंग का क्या बनता है। बाकी भाई लोगों, आप भी खाओ खाना पीना, आप भी करो चिल। हम भी खाना खुना खाते हैं, हम भी करते हैं रेस्ट। आज वैसे ही दिन भर थके हैं तो आज लेंगे हम खाने के मजे। सारे भाइयों को प्यार। जय श्री राम।